अबाउट स्लीप मैं ये कहना चाहूंगा कि स्लीप इज अ पार्ट ऑफ ए बॉडी क्लॉक मैकेनिज्म. इट इज नॉट समथिंग जो आप 2, 3, 4 दिन, एक हफ्ते में सेट कर सकते हैं. बॉडी क्लॉक requires a time frame, requires a duration in which your body starts being trained in how to respond to certain time of the day. होता क्या है कि for months of preparation, many students, aspirants, वो रात भर पढ़ते हैं और सुबह सोते हैं. The exams के पहले लेकिन इनको रिवर्स करना होता है और ये रिवर्स बहुत लेट करते हैं. तो my recommendation is कि कम से कम 1-1.5 महीना पहले, I mean, I'm recognizing the fact that some of us are used to working late in the night. हम लोगों का बॉडी ओरिएंटेशन ही ऐसा होता है कि हम फोकस कर पाते हैं लेट नाइट. दैट्स ओके. लेकिन एग्जाम की 1-1.5 महीना पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपना बॉडी क्लॉक सेट करें. उसके लिए क्या है, यू ऑल नीड टू बी प्रिपेयर्ड फॉर 7-8 आवर्स ऑफ स्लीप. और स्लीप के पहले कम से कम 1-1.5 घंटा पहले मोबाइल से डिस्ट्रैक्ट ना हो. Don't get into intense preparation. Try not to get into too much of discussion and debates. So अगर आपने सोने का टाइम 10 बजे रख रखा है, so from 9 onwards you should move into the sleep mode without distractions. और अगर नींद नहीं भी आती, I suggest कि आपको बेड पे होना चाहिए. Close your eyes. Even if you can't sleep, you must relax your body ताकि सुबह अगर आप उठें विदाउट स्लीप भी विल नॉट फील स्ट्रेस्ड आउट. तो लास्ट 7-8 दिन में ये करना मुश्किल है. अच्छा होता अगर आप 1-1.5 महीना पहले शुरू कर दें. बट इवन देन आई से जो नहीं कर पाए, आप ये रूटीन फॉलो करें. एंड लाइक आई सेड, इस एग्जामिनेशन में एंजाइटी, नर्वसनेस नेचुरल है. इसमें स्लीप इंपैक्ट होती ही है. आई एम नॉट सेइंग नो, बट लॉट ऑफ दिस कैन मैनेज्ड बाय राइट टाइप ऑफ फूड, राइट टाइप ऑफ वाटर इनटेक, right type of mental set, refusing to get distracted by bright lights, mobile phone lights. इसमें आपका बहुत कुछ sleep pattern will be taken care of. और जहां तक substance abuse की बात है, talking about alcoholism and even habits like smoking, and if there are concerns around some drugs also, that's actually unfortunate. एक तरफ तो दिल काउंसलिंग है कि ठीक है, दिस नॉट गुड, पर एक और चीज ध्यान रखें, आप लोग एक बहुत हाई स्ट्रेस जॉब के अंदर वैसे भी जाने वाले हैं. The stress of preparation is far less than the stress that you will have while in the service. अगर आप ये रियलाइज नहीं कर पा रहे हैं, it's actually being irresponsible.